आपको इस कार्यक्रम के माध्यम से जागरूक किया जाता है ताकि आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रख सकें। तो इसीलिए जब भी हम कार्यक्रम लेकर आते हैं तब आपसे अनुरोध भी करते हैं कि जब भी आप इस कार्यक्रम को देखने बैठें तो कॉपी और पेन साथ में लेकर बैठें। जो भी नुस्खे उपचार आपको बताए जाएं उनको आप लिख जरूर लें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं आज के मुख्य विषय पर चर्चा। गुरुजी, आज के इस अंक में हम बात तो बहुत सामान्य एक समस्या की कर रहे हैं जिसे खांसी कहते हैं। खांसी कभी भी उठ जाना नॉर्मल एक चीज मानी जाती है, कोई बहुत बड़ा रोग इसको नहीं मानते हैं। परंतु खांसी के भी अलग अलग प्रकार हैं। यदि सही प्रकार से हम इस पर ध्यान दें और खांसी पर अगर हमने तुरंत एक्शन नहीं लिया तो ये आगे बड़ा एक रूप ले लेती है। खांसी कितने प्रकार की हो सकती है, घातक भी होती है या सामान्य ही होती है, वो हम आपसे आज जानना चाहेंगे। खांसी दो प्रकार की होती है, खुश खांसी, एक तर खांसी। अच्छा। खांसी दोनों ही खतरनाक है, ये साधारण नहीं है। अच्छा। लापरवाही की तो इसी से टीबी बनती है। अच्छा, टीबी का ये कारण होती है जी। और इसका सही समय पर उपचार नहीं किया जाए तो मृत्यु भी जल्दी होती है। हल्दी एक संसार की ऐसी जड़ी है जो हर एक रोग को ऐसे समाप्त करती है जैसे जलती अग्नि पतंगे को नष्ट करती है। अब आपको लंबे चौड़े में जाने की जरूरत नहीं है। आप हल्दी सुक्की लेके पहले उपले जला ले या रेता ला लें। अच्छा। उपले जलाने की सुविधा नहीं है तो रेता ले लें, कढ़ाई में डाल के गैस पे रखें। जब रेता आपका गर्म हो जाए तो गैस को बंद कर दें और रेते के अंदर आप आधा किलो रेता है तो उसमें कम से कम 100 ग्राम हल्दी रेते के अंदर दबा दें और रेते को ऊपर से ढक्कन लगा दें किसी चीज़ का, ताकि उसमें गर्माश ज़्यादा रहे। 1 घंटे के बाद ढक्कन हटा के उस रेते से हल्दी को निकाल लें और उसको झाड़ करके उसके छोटे छोटे टुकड़े बना लें। अच्छा। अब ये टुकड़ा आप जीभ पे रखें चूसें, चाहे दांतों के बीच में रखें चूसें, चाहे मसूड़े के साथ में रखें चूसें। जब तक हल्दी का टुकड़ा आपके मुंह में घुल रहा है आपको तर खांसी या खुश खांसी कोई नहीं उठेगी। और 4-5 बार आप ये हल्दी चूस लेते हैं तो जैसे तेज भागती गाड़ी को इमरजेंसी ब्रेक लगा के एकदम खड़ी कर देते हैं, ऐसे खांसी समाप्त हो जाती है। परंतु इस टाइम पे 3 चीज़ों का ध्यान रखना कि चिकनाहट किसी किस्म की नहीं लेनी, ठंडा पानी बिल्कुल नहीं पीना, तली हुई चीज़ कोई नहीं खानी, खुश खाना खाएं, पानी हमेशा हल्का गर्म पिएं और चिकनाहट से बिल्कुल दूर रहें। आपको खांसी होगी नहीं। खांसी चिकनाहट से, ठंडी चीज़ों के सेवन से और बेटाइम में खाने से होती है। अच्छा, ये होता है इसके समस्या। अब हल्दी आप चूस रहे हैं, खांसी आपकी समाप्त हो गई और आपको प्यास लगी है और आप मटके का पानी पी लेते हैं या बर्फ वाला पानी पी लेते हैं तो आपको खांसी पहले से भी ज़्यादा होगी। अच्छा, ये भी इसका साथ। ये भी है। तो इस करके खान पान पर विशेष ध्यान देना पड़ेगा। खाना जब भी खाना, ताज़ा खाना, हल्का गर्म खाना खाना। खाना खाते समय भी 2 गिलास गर्म पानी, लहसुन प्याज अदरक का रस मिला के पीते, सोने पे सुहागा। नहीं तो काला या सिंधा नमक, काली मिर्च
नींबू का रस मिला के पीते तो लाभ उससे भी होगा। क्योंकि लीवर से ज़बरदस्ती काम करवाने के लिए लहसुन प्याज अदरक तो तरवेनी है। और 100 में से 25% नींबू का रस, काला नमक, काली मिर्च भी करते हैं। परंतु जितना तेजी से काम लहसुन प्याज अदरक करता है, इतनी तेजी से काला नमक, काली मिर्च और नींबू का रस नहीं करता। अच्छा, इस बात का ध्यान रखना पड़ता हाँ, है। गुरुजी, जैसा कि खांसी को लेकर बात की है, और अगर हम उसमें बात करें सूखी खांसी की, तो ऐसा बहुत लोगों का मानना होता है कि सूखी खांसी में कुछ भी जो खाना है वो भी छांट कर खाया जाता है, सिंपल खाना खाया जाता है, जरा भी तीखा या मसालेदार नहीं खाया जाता। परंतु जो तर खांसी होती है बलगम वाली, तो ऐसे में सूखा खाना खाने के लिए बोला जाता है कि जो भी खाएं सूखा खाएं। इन दोनों में क्या डिफरेंस है? देखिए, तर खांसी में हम्म, यदि आप लहसुन प्याज अदरक का रस का प्रयोग कर रहे हैं तो आपका बलगम ऐसे पिघलता है जैसे धूप में बर्फ पिघलती है। हम्म, खुश्क खांसी जो है, इसमें पिघलनी तो कोई चीज़ है नहीं, परंतु उसमें अंदर जैसे पाँव में ब्याही आती है, ऐसे गले में दरारें आती है, जिससे खुश्क खांसी होती है। खांसी होने से जब बलगम उसके अंदर चिपकता है तो खांसी बंद हो जाती है, हम्म, और फिर जब सांस लेने से खुश्क हवा जाती है, हम्म, फिर दोबारा खांसी शुरू होती है। परंतु हल्दी इन सब चीज़ों को समाप्त करती है। अच्छा, ये एंटीबायोटिक है। जी जी।